राज्यसभेतही पहलगाम दहशतवादी हल्ल्याचे पडसाद उमटले पहलगाम दहशतवादी हल्ला आणि ऑपरेशन सिंदूरबाबत सरकारनं माहिती द्यावी अशी मागणी काँग्रेस अध्यक्ष आणि विरोधी पक्षनेते मल्लिकार्जुन खरगे यांनी केली या सगळ्या मुद्द्यांवर सर्व पक्षांनी सरकारला बिनशर्त पाठिंबा दिला मात्र नेमकं काय घडलं याची माहिती सरकारनं द्यावी असं खरगे म्हणाले ऑपरेशन सिंदूरबद्दल सविस्तरपणे माहिती देण्यासाठी सरकार तयार आहे असं मंत्री जे पी नड्डा यांनी सभागृहाला सांगितलं ये पहलगांव एंड ऑपरेशन सिंदूर के बारे में आपने जो दुनिया को बताया हमको बताया हिंदुस्तान के लोगों को बताया उसकी बात कर रहा हूं हमारे को इंफॉर्मेशन तो देना चाहिए हमारे से तो आपने मदद ली और दूसरी चीज सर, सर दूसरी चीज सर अमेरिका के राष्ट्रपति ट्रंप चौबीस बार सर, सर चौबीस बार उन्होंने तो बाद में सफाई चौबीस बार उन्होंने कहा मेरे इंटरफियरेंस से मैं समझौता किया तभी ये युद्ध ये, न ये, ये, ये युद्ध, नहीं, युद्ध नहीं ये युद्ध स्टॉप जो हुआ मेरे वजह से हुआ अरे देश के साथ ये अपमानजनक है देश में कहीं यह संदेश नहीं जाना चाहिए कि सरकार पहलगाम और ऑपरेशन सिंदूर पर चर्चा नहीं चाहती हम चर्चा करेंगे हर तरीके से करेंगे और ऑपरेशन सिंदूर के सारी पॉइंट्स को देश और दुनिया के सामने रखा जाएगा सभापति जी श्रमिक भट्टाचार्य ने ऑन आवर ओन अंडर रूल सिक्स सेवन ऑपरेशन सिंदूर के बारे में चर्चा रखी है बिजनेस एडवाइजरी कमेटी में आप समय तय करेंगे भारत सरकार मोदी जी के नेतृत्व में हर बात की चर्चा करने के लिए तैयार है और हम चर्चा करेंगे राज्यसभेत या मुद्द्यावर झालेल्या गदारोळामुळे कामकाज बारा वाजेपर्यंत स्थगित करावं लागलं पहलगाम दहशतवादी हल्ला आणि एअर इंडिया विमानाच्या अपघातात मृत्यूमुखी पडलेल्यांना आज दोन्ही सदनात श्रद्धांजली वाहण्यात आली समृद्ध